इस तरह की आवाज़ें क्या आपके घुटनों से भी आती हैं और आप परेशान हैं कि आपकी एज भी कम है और आपको जॉइंट्स का कोई मसला हो गया जैसे कि आर्थराइटिस या कोई और? तो मैं आपको बता दूं, जॉइंट से जो क्लिकिंग साउंड्स आती हैं अगर वो पेन के साथ आती हैं तो फिर तो कोई प्रॉब्लम है, फिर आप चेक करवा लें। अगर वो विदाउट पेन आती हैं तो जरूरी नहीं है कोई मसला हो सकता है, वो मसल वीकनेस भी हो सकती है, वो लाइक गैस बबल्स भी हो सकते हैं। मैं इस वीडियो में सिर्फ एक एक्सरसाइज बताता हूँ जिससे आपके घुटनों से जो क्लिकिंग साउंड्स आ रही थी क्रेपिटस वो बिल्कुल खत्म हो जाएगी। आप ऐसे किसी का भी बैठ जाएं, ठीक है, आपकी टेक अगर ना लगी हो तो ज्यादा बेटर है, ठीक है। आप टांग बाहर निकलियो ऐसे और अपने टांग को बिल्कुल सीधा करना है लाइक दिस। काउंट फॉर 10 सेकंड्स, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। इसको 10 टाइम्स राइट और लेफ्ट पे रिपीट कर लें, 2 3 वीक्स कर लें, जो क्लिकिंग साउंड्स नीचे से आ रही थी वो बिल्कुल खत्म हो जाएगी। थैंक यू।